morning, children. Today we study about the nature of image formed by plane mirror and laws of reflection and proof of laws of reflection by the plane mirror. So here we take a plane mirror. What is plane mirror? A glass plate, transparent glass piece, which one side is silvered color, painted by the silvered color, and then painted by another color, and one side is reflecting. So because silvered color no or transparent होने के कारण that is behaves like a reflecting surface. So plane mirror, a plain glass sheet painted by the silver color, one side silver color and the other side behaves like a reflecting surface. Here that is the plane mirror, and PQ is the incident ray, QR is the reflected ray, QS is the normal at the plane of the mirror, and I is the angle between the incident ray and normal, that is angle of incidence. R is the angle of reflection, that is angle between the reflected ray and normal. These are the terms you are knowing about it. Now we study about the nature image formed by the plane mirror. क्या है nature? First is the virtual image and erect image. Virtual मतलब कि इसका it is not obtained on the screen. Virtual means a image which is not an image which is not obtained on the screen, and it forms by the virtual cut and not actually raise or cut in front of the mirror. So it seems to be coming from the back, and image formed at the back of the mirror. So nature of image formed by the plane mirror is a virtual, and erect मतलब ये खड़ा है, सीधा है, सीधा इमेज बनेगा और वर्चुअल इमेज बनेगा. साइज ऑफ द इमेज इज ऑलवेज इक्वल टू द साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट, यानी कि इक्वल साइज का जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उतना ही बड़ा इमेज होगा. लैटरली इन्वर्टेड, लैटरली मतलब लैटरल पोर्शन इन्वर्टेड होता है, यानी कि हमारा जैसे कि राइट हैंड से मैं कॉम कर रही हूँ, लेकिन मेरा इमेज क्या दिखेगा, मैं लेफ्ट हैंड से कॉम कर रही हूँ, इमेज का लेफ्ट हैंड से कॉम कर रहे हैं. दैट इज लैटरल इन्वर्सन. इमेज फॉर्म, और आप लोग इस लैटरल इन्वर्सन एम्बुलेंस में दिखता है, क्योंकि एम्बुलेंस जब आता रहता है तो उसमें एम्बुलेंस उल्टा रहता है, और जो भी मिरर से देखते हैं उनको एम्बुलेंस सीधा नजर आता है. क्यों? क्योंकि वो लैटरली इन्वर्टेड प्रिंट ही किया गया है. इमेज फॉर्म by the plane mirror is as far behind the mirror as object is in front of the it. यानी कि ऑब्जेक्ट जितना सामने रहेगा इमेज भी उतना ही पीछे बनेगा. ये तो हमारा नेचर ऑफ इमेज हो गया. अब इसके बाद कुछ और भी प्रॉपर्टी इमेज का पढ़ लें प्लेन मिरर से. क्या है कि इफ एन ऑब्जेक्ट मूव्स टुवर्ड्स और अवे फ्रॉम द प्लेन मिरर, या तो आगे बढ़ रहा हो या पीछे जा रहा हो, अगर x डिस्टेंस से आगे बढ़ रहा है तो इमेज हमने महसूस होता है कि वो 2x डिस्टेंस से आगे बढ़ रहा है. अगर पीछे जा रहा है x डिस्टेंस से तो लगता है कि इमेज 2x डिस्टेंस से पीछे जा रहा है. क्यों? क्योंकि हम x खींचेंगे तो वो भी x, और इक्वल डिस्टेंस पे बनेगा तो 2x डिस्टेंस का डिफरेंस आ जाएगा. x डिस्टेंस हम लोग मूव किए लेकिन वो 2x डिस्टेंस. उसी तरह से स्पीड भी लगता है कि अगर हम v वेलोसिटी से आगे बढ़ रहे हैं तो इमेज लगता है कि 2v वेलोसिटी से आगे बढ़ रहा है. और इस तरह से हम लोगों का जो है हम लोगों का इमेज जो है वो महसूस होता है कि either distance is twice, image distance is twice than us, and velocity also twice than us. If a plane mirror rotated by an angle theta, एक एंगल थीटा से अगर किसी मिरर को हम मूव कर देते हैं और इंसिडेंट रे को फिक्स रखते हैं तो रिफ्लेक्टेड रे रोटेटेड बाय 2 थीटा. इसे मैं आगे वाले आगे प्रूफ करके दिखा देती हूँ तुम लोगों को. टू सी द फुल इन प्लेन मिरर, हम लोग कोई भी इमेज अपना फुल मिरर में देखना चाहते हैं, फुल मिरर में फुल इमेज देखना चाहते हैं, तो कहता है कि ए पर्सन रिक्वायर्स अ मिरर ऑफ एटलीस्ट
हाफ ऑफ हिज हाइट, मतलब अपने हाइट का आधा होना चाहिए उसका लेंथ। मेरा अगर मैं 5 फीट की हूँ तो 2.5 फीट का मिरर जरूर होना चाहिए, अदरवाइज हम नहीं देख सकेंगे पूरा अपना अपना पूरा इमेज नहीं देख सकेंगे। If two plane mirror inclined by the theta degree, then number of image formed by 360 by theta minus 1. और ये कब है? जब ऑब्जेक्ट सिमेट्रिकली प्लेस्ड है। अगर सिमेट्रिकली नहीं है तो 360 by थीटा, और अगर ये फ्रैक्शन में आ रहा है देन n इज इक्वल टू द इंटीग्रल पार्ट, यानी कि इंटीजर। जैसे कि तुम लोग को एग्जांपल देती हूं मैं कि 360 by थीटा माइनस 1, यानी कि अगर 90 डिग्री है तो आपका 4 माइनस 1 यानी 3 इमेज बनेगा। लेकिन 80 डिग्री है तो देखिए 360 बाई 80 आ रहा है 4.5। अब 4.5 आ रहा है तो 4.5 माइनस 1 यानी कि 3 इमेज फॉर्म करेगा। और अगर ये आपका इसे आप चेंज करोगे, आपका जैसे कि आपका 60 डिग्री है तो देखो 6 माइनस 5 यानी कि 5 इमेज फॉर्म करेगा। तो कहने का मतलब है कि हम लोग का डिपेंड करता है 360 बाई थीटा माइनस 1, और होल नंबर आएगा तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर होल नंबर नहीं आता है देन इमेज फॉर्म लाइक दिस वे। अच्छा, प्लेन मिरर का फोकल लेंथ, जो कि पैरेलल लाइंस जहां पे पड़ेंगे मिरर पे और वो जहां कन्वर्ज होंगे या डाइवर्ज होंगे, दैट पॉइंट इज डिफाइंड एज focus. So focal length from the mirror, center of the mirror to the focus, that is the focal length. तो कहते हैं कि focal length of plane mirror is infinity because parallel beam of light after reflection must be parallel, and it is supposed that parallel ray coming from the infinity and meeting at the infinity after reflection. So it is so focal length of the plane mirror is infinity. Now children, ये आपको दिखा रही हूं मैं कि यहाँ पे मैंने थीटा डिग्री एम एन जो है वो फर्स्ट पोजीशन है, और ओपी है जो इंसिडेंट रे का पोजीशन है जो कि फिक्स्ड पोजीशन है, और एम डैश एम जो है एम एन मिरर जो है उसको हम एम डैश एन डैश मिरर का पोजीशन करें हैं एन एन डैश पे। तो यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है कि ये जो मिरर है वो हम थीटा डिग्री से मूव कर रहे हैं। अब थीटा डिग्री मान लेते हैं कि ये थीटा डिग्री से मूव किया है। अब जरा सा हम लोग देखें कि ये POS इक्वल टू हो जाएगा QOS, दैट इज एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन से। अब क्या है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हो गया, तो हम लोगों को अब शो करना है कि QOQ डैश इक्वल टू होता है 2 थीटा, जो कि हम कह चुके कि अगर थीटा डिग्री से एंगल को घुमाएंगे और इंसिडेंट रे को फिक्स रखेंगे तो क्या है, ये जो है रिफ्लेक्टेड रे 2 थीटा डिग्री से मूव करेगा। तो लेट अस सपोज कि POS हमारा पहला कंडीशन था। अब हमारा जो इस पर परपेंडिकुलर है जो OS डैश हो गया, क्योंकि थीटा डिग्री तो ये भी थीटा डिग्री हो जाएगा, SOS डैश भी आपका थीटा डिग्री हो जाएगा। थीटा डिग्री से घूम गया आपका परपेंडिकुलर भी, क्योंकि मिरर परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर मिरर पर जो परपेंडिकुलर होगा उस पॉइंट पे वो भी थीटा डिग्री से घूम गया, तो SOS डैश थीटा हो गया। अब हमारा देखिए, अब न्यू रिफ्लेक्टेड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हो जाएगा फॉर द ट्विस्टेड टिल्ट मिरर के लिए POS डैश, और QOS डैश आपका रिफ्लेक्टेड रे हो जाएगा, तो रिफ्लेक्टेड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हो जाएगा। तो जरा यहाँ देखिए SOS डैश थीटा हो गया, POS डैश I प्लस थीटा हो जाएगा। देखिए ये थीटा है और ये I है तो I प्लस थीटा, और QOS डैश R माइनस थीटा हो जाएगा, क्योंकि R यहाँ से यहाँ R था और ये SOS डैश माइनस करें तो R माइनस थीटा हो जाएगा, और दैट इज R इक्वल टू I है, सो I माइनस थीटा भी मान सकते हो। अब है कि QOS डैश Q डैश OS डैश, तो QOS डैश हो जाएगा QOS डैश, और QOQ डैश, ये हमारा QOS डैश बराबर हो गया, यानी रिफ्लेक्टेड रे एंगल के लिए हो गया। अब एंगल ऑफ इंसिडेंस I इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, तो POS डैश इक्वल टू न्यू टिल्टेड के लिए POS डैश इक्वल टू Q डैश O डैश। POS डैश इक्वल टू हम लोग I प्लस थीटा निकाल चुके हैं, तो I प्लस थीटा, और QOS
Q dash O dash S dash equal to Q O S dash plus Q dash O Q, तो I माइनस थीटा प्लस Q O dash। अब क्या होगा, I तो कैंसिल हो जाएगा और ये माइनस थीटा इधर जाएगा, तो 2 थीटा इक्वल टू Q dash। यही हम लोग को प्रूव करना था कि अगर हम थीटा डिग्री से मिरर को मूव करेंगे और इंसिडेंट रे को फिक्स रखेंगे तो हमारा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है, रिफ्लेक्टेड एंगल है जो 2 थीटा से मूव करेगा। तो ये आप लोगों को क्लियर हो गया। अब हमारा लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, देयर आर 2 लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड एंड नॉर्मल एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंस all lie at the same plane and angle of incidence always equal to the angle of reflection। तो इसको प्रूव करना है हमको, अगर ये दोनों लॉज को प्रूव करना है तो हम लोग प्रूफ के लिए हम लोग को रिक्वायरमेंट होगा बोर्ड पिन, पेपर पिन एंड स्केल एंड प्रोटेक्टर। इतना चीज हमारे पास होना चाहिए, तो हम लोग प्रैक्टिकल को प्रूव कर सकते हैं। तो पहले तो हम लोग एक बोर्ड लेंगे, बोर्ड पे देख रहे हो ये बोर्ड है, ये लैब में आप लोग को अवेलेबल होता है। तो ये बोर्ड लिया हम लोगों ने, प्लाई का बोर्ड होता है जिसमें कि पिन बहुत आसानी से इंटर कर जाता है, इसमें ठोकने की जरूरत नहीं पड़ती है, हाथ से भी दबा दो। और थोड़ा सा अगर पिन शार्प है तो हम लोग कागज क्या फोल्ड करके और कागज के से थोड़ा सा मोल्ड करके और निडल पर टिप करेंगे तो ये बोर्ड में पिन आपका क्लिप हो जाता है। तो इस तरह से हम लोगों को आसानी से क्लिप हो जाता है, तो कोई जरूरत नहीं है हम लोगों को ठोकने ठाकने की। प्रैक्टिकली हम लोग इस तरह से करते हैं। अब हम यहाँ पेपर पर लगाए और पेपर लगा के ये देखो बोर्ड पिन से हम इसको स्टेपल कर दिए। अब स्टेपल पेपर को मैंने सेट कर दिए इस पे। अब पेपर जब सेट हो गया तो हम क्या किए, मिरर का पोजीशन बनाने के लिए एक बीच में, पेपर के बीच में हम एक लाइन ड्रॉ किए। लाइन ड्रॉ किए, एमएम डैश हम लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखें ये एमएम डैश हम लाइन ड्रॉ कर दिए। उसके बाद क्या करेंगे, हम इस पे एक नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। एक पॉइंट ले लेंगे ओ, और ओ पर ओ एन हम एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिए। ओ एन नॉर्मल ड्रॉ करने के बाद हमें क्या होगा कि एक एंगल ऑफ इंसिडेंस ड्रॉ करेंगे। तो हम एक एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए जो कि 90 डिग्री से लेस हो, हम आई ओ एम 90 डिग्री से कम हो, तो ये हमारा एन ओ एन आई ओ एन हमारा एक एंगल हो जाएगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए हम लोग ये किया, आई ओ एन हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। और ये जैसे ये अगर 90 डिग्री से छोटा है तो ये भी 90 डिग्री से छोटा ही होगा, क्योंकि ये तो परपेंडिकुलर है तो 90 डिग्री। तो ये हम मान लो कि हम 30 डिग्री लिए, ये एंगल आई ओ एन हम 30 डिग्री लिए, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच के एंगल को एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। अब क्या करेंगे, हम इस पर 2 पिन लगा देंगे। ये 2 पिन लगाएंगे तो हमको ये मिरर, पहले तो मिरर रखेंगे, मिरर रख दिया हमने, मिरर रख दिया। ये इंसिडेंट रे है। मिरर जो है ना हमारे पास अवेलेबल नहीं था। ये मिरर जो है ये इस तरह का मिरर नहीं होना चाहिए, मिरर का नीचे वाला एंड भी क्लियर से ग्लास होना चाहिए, यहाँ पर आपको पिन का पॉइंट नहीं दिखेगा मिरर में, इसलिए इस तरह का मिरर नहीं होना चाहिए। मिरर होना चाहिए कि पूरा का पूरा पीस ग्लास का हो और वुड हो जो पीछे हो। तो ठीक है, चलो हम लोग जो वो अवेलेबल है उससे हम लोग प्रैक्टिकल कर लेते हैं। उसके बाद क्या है कि हम लोग 2 पिन लगा देंगे इंसिडेंट रे पे। तो देख रहे हो इंसिडेंट रे पे हम लोगों ने 2 पिन लगाया है, ये दोनों पिन, और इसका इमेज यहाँ दिख रहा है तुम लोगों को, ये दोनों पिन माने क्या है कि ये दोनों पिन का इमेज हम लोगों को इस साइड से, माने हम लोग को अनदर साइड से, क्योंकि तुम जानते हो ना कि इंसिडेंट रे जो है रिफ्लेक्ट होके वो ऑपोजिट साइड में चला जाता, दूसरे डायरेक्शन में चला जाता है। तो ये जो है रे यहाँ से इंसिडेंट हुआ, सिर्फ नॉर्मल है जो 90 डिग्री पे है वो 90 डिग्री पे लौटेगा, बाकी हमारा दूसरे डायरेक्शन में। तो अब हम जो पिन है इस साइड से देख सकेंगे। तो बाहर में हमको रिफ्लेक्टेड रे पता चलना, क्योंकि ये जो रे गया वो रिफ्लेक्ट होके इस साइड आ गया, इस साइड आ गया है। तो हमको रिफ्लेक्टेड रे को पोजीशन लाने के लिए कम से कम बाहर में 2 पॉइंट होना चाहिए। तो ये दोनों पिन जो ये 2 इमेज दिख रहा है तुमको, ये दोनों पिन का इमेज यहाँ पे दिख रहा है। इस पिन को देखते हुए हम 2 पिन इधर लगाएंगे इस तरह से। ये 2 पिन लगाए, अब चारों पिन ये सीध में दिख रहा है, इसके सीध में नहीं दिखेगा, ये तो देखो इस तरह से चला गया, लेकिन ये आपका वी शेप में चला गया, लेकिन ये पिन सीध में दिख रहा है। तो ये सीध में हम 2 पिन और इसको देखते हुए, पिन को ऑब्जर्व करते हुए हम 2 पिन लगाते हैं। ये इमेज को देखते हुए 2 पिन बोर्ड में लगा दिए, 2 पिन मिलने से हमको 2 पॉइंट मिल गया। अब इस इमेज को हम क्या करेंगे, पिन को हटाएंगे और ये रेस को मिला देंगे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, जहां पर इंसिडेंट रे मिला था, नॉर्मल मिला था, वहीं पे हम मिला दिए। अब मिला दिए तो हमारा रिफ्लेक्टेड रे मिल गया, रिफ्लेक्टेड रे मिल गया। और ऑल इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल
ऑन द प्लेन ऑफ पेपर, यहाँ तक कि मिरर का पोजीशन भी हम लोग को प्लेन ऑफ पेपर में मिल गया, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस भी प्लेन ऑफ पेपर में मिल गया। तो फर्स्ट लॉ तो प्रूव हो गया हम लोग का कि इंसिडेंट रे रिफ्लेक्टेड रे नॉर्मल एट द पॉइंट ऑफ ऑल लाई एट द सेम प्लेन, यानी पेपर प्लेन ऑफ पेपर पर मिल गया। तो ये हमारा फर्स्ट लॉ प्रूफ हो गया। अब हम इसके बीच का एंगल मेजर करेंगे, हमने ये 30 लिया था, तो ये कितना आता है, और हम लोग जब मेजर करते हैं तो ये भी 30 डिग्री आता है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अब इस एक्सपेरिमेंट को हम डिफरेंट एंगल पर रिपीट करेंगे। अब एक बार हम लोग 30 लिए तो 45 लेंगे, 40 लेंगे, 70 लेंगे, 60 लेंगे, आप 20 भी ले सकते हो। और हर एंगल पे हम लोग क्या पाते हैं कि एंगल ऑफ आई इक्वल टू एंगल ऑफ आर, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, एंड देन हमारा सेकेंड लॉ भी प्रूव हो जाता है। तो हम लोग लैब में जब भी एक्सपेरिमेंट करते हैं इसी तरह से प्रूव करते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग का क्या है कि इमेज का पोजीशन बनाने के लिए, तो इमेज की पोजीशन के लिए भी हम जो जैसे किए थे उसी तरह से एक कैंडल ले लो और कैंडल को जला दो, और कैंडल का इमेज जो है तुमको इधर से देखने पर तुमको आएगा। तो क्या होता है कि कैंडल से जो रे इंसिडेंट हुआ वो मिरर से रिफ्लेक्ट होकर हम लोग को इधर आएगा। तो इधर से हम लोग क्या करेंगे, उस कैंडल को देखते हुए 2 पिन लगाएंगे, और 2 रे के लिए, एक रे से हम लोगों को इमेज का पोजीशन नहीं पता चलेगा, इसलिए इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, 2 रे लेंगे। तो एक इंसिडेंट रे इसके लिए यहाँ पे 2 पिन लगा देंगे, और इस पिन को ऑब्जर्व करके इधर 2 पिन लेंगे, और फिर इस पे पिन लगा के और इस पर लेंगे, और लाइक इस दिस वे। ये हम लोग को इंसिडेंट रे के लिए 2 रिफ्लेक्टेड रे। अब तुम देख रहे हो 2 रिफ्लेक्टेड रे, ये दोनों जो है डाइवर्स करेगा, कहीं मिटेगा, मीट नहीं करेगा। जब मीट नहीं करेगा इसका मतलब है कि रियल इमेज तो बनने का सवाल ही नहीं उठता है। तो क्या होगा, ये बैक में मिलेगा, यानी वर्चुअल इमेज बनेगा। अब क्या करेंगे, हम इसको पीछे की ओर बैकवर्ड की ओर मिलाएंगे। अब जरा सा देखो, बैकवर्ड मिला है तो इमेज यहाँ। अब इस इमेज से मिरर ऑब्जेक्ट से मिरर का पोजीशन, फिर ऑब्जेक्ट से इमेज से मिरर का पोजीशन का डिस्टेंस मेजर करेंगे, और हम लोग देखते हैं कि जितना ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है उतना ही इमेज का डिस्टेंस है फ्रॉम द मिरर। और इस तरह से हम लोग को जो हम लोग पढ़े प्रॉपर्टीज ऑफ इमेज फॉर्म बाय प्लेन मिरर, तो डिस्टेंस जितना ऑब्जेक्ट का मिरर से होता है उतना ही इमेज का डिस्टेंस होता है मिरर से। तो ये भी प्रूफ हो जाता है। और हम लोग मिरर का पोजीशन भी निकालते हैं। ये देखो, इसमें हम लोग क्या किए हैं कि यहाँ पे ये वाला ऑब्जेक्ट है, और ऑब्जेक्ट के से एक रे लेते हैं, यहाँ पे 2 पिन लगाएंगे और इंसिडेंट रे लेंगे, और उसको देखते हुए हम लोग ये पिन मारेंगे। देखोगे इमेज वहां पे मिल रहा है, यहाँ इधर से भी 2 पिन लगा दिए, और इसको वो भी रे वहां मिले, मैंने इमेज को देखते हुए हम 2 पिन इधर लगाए, और इमेज को देखते हुए 2 पिन, चूंकि एक पॉइंट है तो हम किधर से भी दिखेगा, इधर से भी दिखेगा और इधर से भी, और फाइनली हमको इमेज का पोजीशन मिल जाएगा ऐसे भी। तो ये इसी तरह से ये भी देखो, ये इससे रे निकल रहा है, ये 2 रे है, और ये 2 रे रिफ्लेक्ट होकर इधर जा रहा है, और हम लोगों को क्या होगा कि यहाँ से महसूस हो रहा है। इसी तरह से एक रे इधर से ले देंगे तो ये इधर लगेगा कि यहाँ से आ रहा है, और हम लोगों को इमेज का पोजीशन पता चल गया। इसके बाद आंख से आंख का मिला दो, है ना, और ये इस तरह से तो हमारा फाइनली क्या हो रहा है कि एक वर्चुअल इमेज मिरर में हम लोग का बन जा रहा है इस तरह से। आप लोग का अब स्फेरिकल मिरर अगले क्लास में, और स्फेरिकल मिरर में हम जानते हैं कि इट इज द पार्ट ऑफ हॉलो स्फीयर, एंड हम लोग इसको पढ़ेंगे अगले क्लास में।